अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर न्यू व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मोबाइल ख़राब हो गया था इसलिए इतनी लेट व्लॉग आ रहा है। अभी न्यू मोबाइल ले लिए, इंशाल्लाह रेगुलर आएंगे व्लॉग। अभी हम आए हैं जी खेतों में, जानवरों के लिए चारा लेके जाएंगे। तो उसके बाद खेतों में पानी छोड़ेंगे और उसमें हल चलाएँगे। फिर उसके बाद लगेगी चावल की फसल। आए तो हम बाइक लेके थे, लेकिन वो किसी की खोती मिल गई है। अभी उस पर लेके जा रहे हैं। अभी घर जाके इनको उतारना है, उसके बाद एक बार फिर आना है, फिर बाइक पे लेके आएंगे। अभी छोड़ के आ गए हैं जी वापस। अब फिर से लेके जाएंगे, लेकिन वो बाइक पे लेके जाएंगे। डब्बे नहीं करता।
अभी जी पनीरी जो होती है वो छोड़ आए हैं, सुबह जाएंगे लगाने। फिर मिलते हैं आपको सुबह एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।